जय जय श्री सीताराम। जय हो पत्नी समेत भरत लक्ष्मण एवं शत्रुघ्न की। जय वाल्मीकि गुरुदेव। जय श्री तुलसीदास जी महाराज की। जय बजरंगबली महाराज। जय महादेव। जय दुर्गा मैया। बंदौ संत समान चित हित अनहित नहीं कोई। अंजलिगत शुभ सुमन जिमि सम सुगंध कर दोई। संत सरल चित जगत हित जानि सुभाव सनेहु। बाल विनय सुनि करी कृपा राम चरण रति देहु। बहुरी बंदी खलगन सति भाए जे बिनु काज दाहिने उबाए। परहित हानि लाभ जिन केरे उजरे हर्ष विषाद बसेरे। हरिहर जस राकेश राहु से पर काज भट सहस बाहु से। जे पर दोष लखई सह साखी परहित घृत जिनके मन माखी। तेज कृसान रोष महिषेषा अद अवगुण धन धनी धनेसा। उदय केत सम हित सब ही के कुंभकर्ण सम सोवत नीके। परे अकाजु लगी तनु परिहरहि जिमि हिम उपल कृषि दलि गरहि। बंदौ खल जस शेष सरोषा सहस बदन बर नहीं पर दोषा। पुनि प्रणव पृथुराजु समाना परद सुनई सहस दस काना। बहुरी सक्र सम बिनवौ तेई संतत सुरा नीक हित जेहि। बचन वज्र जेहि सदा पियारा सहस नयन पर दोष निहारा। जय सिया राम जय सिया राम जय सिया राम जय जय सिया राम। उदासीन अरिमीत हित सुनत जरहि खल रीति। जानि पानि जुग जोरी जन बिनती करई सब प्रीति। मैं अपनी दिस कीन निहोरा तिन निज ओर न लाऊ बभोरा। बायस पिलाहि अति अनुरागा हुई निरामिष कबहु की कागा। बंदौ संत असज्जन चरना दुख प्रद उभय बीच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि मिलत एक दुख दारुण देहि। उपजहि एक संग जग माही जलज जोक जिम गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु जनक एक जग जलधि अकाधु। भल न भल निज निज कर तूती लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु गरल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई जो जय भाव नीक ते सोई। जय सिया राम जय सिया राम जय सिया राम जय जय सिया राम। भलो भलाई पै लहई लहई नीचाइहि नीचू। सुधा सराइहि अमरता गरल सराइहि नीचू। तुलसीदास जी कहते हैं कि दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैंने अपनी ओर से विनती की है परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना भी। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगता है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रसाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की ही उत्पत्ति बताई जाती है। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। उदासीन अरिमीत हित सुनत जरहि खल रीति। जानि पानि जुग जोरी जन बिनती करई सब प्रीति। मैं अपनी दिस कीन निहोरा तिन निज ओर न लाऊ बभोरा। बायस पलि अहि अति अनुरागा हुई निरामिष कबहु की कागा। बंदौ संत सज्जन चरना दुख प्रद उभय बीच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि मिलत एक दुख दारुण देहि।
उपजहि एक संग जग माही, जलज जोक जिमि गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु य साधु, जनक एक जग जलधि अकाधु। भलन भल निज निज कर तूती, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु, गरल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जय भाव नीक ते सोई। जय सिया राम जय सिया राम जय सिया राम जय जय सिया राम। भलो भलाई पै लहई निचाई नीचू। सुधा सराही अमरता, गरल सराही मीचू। खल अद अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उधय अवगाहा। ते ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। भले उपोच सब विधि उपजाए, गानि गुण दोष वेद बिल गाए। कहाई वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपुंच गुण अवगुण साना। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु या साधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊच अरु नीचू, अमीय स्वजीवनु माहुरि मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीसा, लच्छी अलच्छी रंक अवनीचा। काशी मग सुर सरि क्रम नासा, मरु मारव महि देव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। जय सिया राम जय सिया राम जय सिया राम जय जय सिया राम। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन करतार। संत हंस गुण गहै पय, परिहरि बारी विकार। तुलसीदास जी कहते हैं कि भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। दुष्टों के पापों और अवगुणों की, साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनके अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य, दिन रात, साधु असाधु, सुजाति कुजाति, दानव देवता, ऊंच नीच, अमृत विष, सुजीवन सुंदर जीवन, मृत्यु, माया ब्रह्म जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता, रंक राजा, काशी मगध, गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा, ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक, अनुराग वैराग्य, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में है। वेद शास्त्रों ने उनके गुण और दोषों का विभाग कर दिया है। भलो भला ही पै लहई निचाई नीचू। सुधा सुराही अमरता, गरल सराही मीचू। खल अद अगुण साधु गण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा। ते ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। भले उपोच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिल गाए। कहाई वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपुंच गुण अवगुण साना। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊच अरु नीचू, अमीय सुजीवनु माहुर मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीसा, लच्छी अलच्छी रंक यवनीसा। काशी मग सुर सरि क्रम नासा, मूर मारव महि देव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। जय सिया राम जय सिया राम जय सिया राम जय जय सिया राम। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन करतार। संत हंस गुण गहै पय, परिहरि बारी विकार। अस विवेक जब देई विधाता, तब तजि दोष गुनहि महुराता। काल सुभाव कर्म बरि आई, भले प्रकृति बस चुकई भलाई। जो सुधारि हरिजन जि मिले ही, दलि दुख दोष विमल जहु देही। खलऊ करिह भल पाई सुसंगु, मिटई न मलिन सुभाव अभंगु। लखि सुबेश जग बंचक जेऊ, बेश प्रताप पूजि अहितेऊ। उधरहि अंत न होई निबाहु, काल नेमि जिमि रावण राहु। किएउ कुबेशु साधु सन मानु, जिमि जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोक कहु वेद विदित सब काहू। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, किचई मिलई निच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमरहि राम देहि गनिगारी। धूम कुसंगति कारिक होई, लिखी पुराण मंजुमसि सोई। सो जल अनल अनिल संघाता, हुई जलद जग जीवन दाता। ग्रह भेजस जल पवन पट, पाई कुजोग सुजोग। हुई कुबस्तु सुबस्तु जग, लखई सुलक्षण लोग।
जोग। सम प्रकाश तम पाख दुहु नाम भेद विधि कीन। शशि शोषक पोषक समुझी जग जस अपजस दीन। तुलसीदास जी कहते हैं कि विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। विधाता जब इस प्रचार का हंस का विवेक देते हैं तब दोषों का गुण छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, किंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। जो वेशधारी ठग हैं उन्हें भी इच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं मिटता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवंत और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल संग से कीचड़ मिल जाता है। साधु के घर से तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर से तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है और वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम आता है। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बनता है। ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर और विचारशील पुरुष भी इस बात को जान पाते हैं। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियारा और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया है। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सबको राममय जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पीतर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब आप सब मुझ पर कृपा कीजिए। जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व कीन करतार। हंस संत हंस गुण गहै पय परिहरि बारी विकार। अस विवेक जब देहि विदाता तब तजि दोष गुणहि मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई भले प्रकृति बस चुकस भलाई। सो सुधारि हरिजन जिमिलेहि दलि दुख दोष विमल जुसु देहि। खलस खलौ करिय भल पाई सुसंगु मिटै न मलिन स्वभाव अभंगु। लखि सुबेशु जग बचंक जेऊ बेश प्रताप पूजियहि तेऊ। उघरई अंत न होई निबाहु काल नेमि जिमि रावण राहु। कियउ कुबेशु साधु सन मानु जिमि जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु लोकौ वेद विदित सब काहु। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा किचै मिलई नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी सुमिरहि राम देहि गनिगारी। धूम कुसंगति कारिख होई लिखिए पुराण मंजुमसि सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता होई ही जलद जग जीवन दाता। ग्रह भेषज जल पवन पट पाई कुजोग सुजोग। हुई कुबस्तु सुबस्तु जग लखै सुलक्षण लोग। सम प्रकाश तम पाख दुहु नाम भेद विधि कीन। शशि शोषक पोषक समुझी जग जस अपजस दीन। जड़ चेतन जग जीव जत सकल राममय जानी। बंदौ सबके पद कमल सदा जोरी जुग पानी। देव दनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व। बंदौ किन्नर रजनीचर कृपा करऊं अब सर्व। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभबासी। सिय राम मैं सब जग जानी करऊं प्रणाम जोरी जुग पानी। जानि कृपा कर किंकर मोहु सब मिलि करऊं छाड़ी जल छोहु। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही ताते विनय करऊं सब पाही।
करन चहु रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरि चरिते अवगाहा। सूझ न एकौ अंगौ पाऊ, मन मति रंक मनोरथ राऊ। मति अति नीच ऊंची अची आछी, चलिए अमिग जग जुरई न छाछी। छमि हहि सज्जन मोरि डिठाई, सुनि हहि बाल बचन मन लाई। जो बालक कह तो तरि बाता, सुनई मुदित मन पितु तुम अरुमाता। हसी हहि कूर कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। निज कबित के लाग न नीका, सरस हो अथवा अति फीका। जे पर भनिति सुनत हर्षाही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। जग बहु नर सर सरि सम भाई, जे निज बाढ़ि बढ़हि जलि पाई। सज्जन साकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर विदु बाढ़ि जोई। भाग छोटे अभिलाषु बड़, करऊँ एक विश्वास। पै हहि सुख सुनि सुजन सब, खल करि हहि उपवास। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पीतर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। आप सब मुझ पर कृपा कीजिए। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उद्भिज, जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराममय जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं आप सब से विनती करता हूँ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ भी लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाह भी नहीं है। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर, कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरे के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, वे हंसेंगे। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे नहीं अच्छी लगती, किंतु जो दूसरे ही की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक विरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभ बासी। सिय राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग पानी। जानि कृपा कर किंकर मोहु, सब मिली करऊँ छाड़ी छल छोहु। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करऊँ सब पाही। करन चहु रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरि चरिते अवगाहा। सूझ न एकौ अंगौ पाऊ, मन मति रंक मनोरथ राऊ। मति अति नीच ऊच रुचि आछी, चाहे अमिग जग जुरई न छाछी। छमि हहि सज्जन मोरि डिठाई, सुनि हहि बाल बचन मन लाई। जो बालक कह तो तरि बाता, सुनई मुदित मन पितु अरु माता। हसी हहि कूर कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। निज कबित के लाग न नीका, सरस होई अथवा अति फीका। जे पर भनिति सुनत हर्षाही, ते बर पुरुष बहुत जग माही। जग बहु नर सर ससी सम भाई, जे निज बाढ़ि बढ़हि जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखि पूर विदु बाढ़ि जोई। भाग छोट अभिलाषु बड़, करऊँ एक विश्वास। पै हहि सुख सुनि सुजन सब, खल करि हहि उपहास। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हसी हई बद दादुर चतकाई, हसी मलिन खल बिमल बत कही। काबित रसिक न राम पद नेहु, तिन कह सुखद हास रस एहु। भाषा भनिति भोरी मति मोरी, हसिबे जोग हसे नहीं खोरी। प्रभु पद प्रीति न सामुझीनी की, तिनई कथा सुनि लागी फीकी।
हरिहर पद रति मति न कुतर की, तिन कहु मधुर कथा रघुबर की। राम भगति भूषण जिय जानी, सुनि हई सुजन सराहि सुबानी। कबि न होई नहीं बचन प्रबीनु, सकल कला सब विद्याहीनु। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबद अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कबित दोष गुण विविध प्रकारा। कबित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखि कागद कोरे। जय सिया राम जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। भनिति मोरी सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचारी सुनि हहि सुमति, जिनके विमल विवेक। श्री तुलसीदास जी महाराज कहते हैं कि मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे, किंतु दुष्टों के हंसने से भी मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो बहुत ही कठोर कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं, जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है। उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। जिन्हें न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान श्री विष्णु और श्री हर भगवान श्री शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि हर में भेद या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा बहुत मीठी लगेगी। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं न तो कवि हूं, न वाक्य रचना में ही कुशल हूं। मैं तो सब कलाओं और सब विद्या से रहित हूं। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का मुझे कोई ज्ञान नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर सत्य सत्य कहता हूं। मेरी रचना सब गुणों से रहित है। इसमें बस जगत प्रसिद्धि एक गुण है। उसे विचार कर अच्छी तरह बुद्धि वाले पुरुष जिसके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। भाग छोट अभिलाष बड़, करऊं एक विश्वास। पै सुख सुनि सुजन सब, खल करिहै उपवास। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हसई बकदा दुर्चत कहीं, हसई मलीन खल विमल बत कहीं। कबित रसिक न राम पद नेहु, तिन कह सुखद हास रस एहु। भाषा भनिति भोरी मति मोरी, हसिबे जोग हसे नहीं खोरी। प्रभु पद प्रीति न समुझीनी की, तिनहि कथा सुनि लागी फीकी। हरिहर पद रति मति न कुतर की, तिन कहु मधुर कथा रघुबर की। राम भगति भूषति जिय जानी, सुनि हई सुजन सराहि सुबानी। कबि न होई नहीं बचन प्रबीनु, सकल कला सब विद्याहीनु। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कबित दोष गुण विविध प्रकारा। कबित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखि कागद कोरे। जय सिया राम जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। भनिति मोरी सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनि हई सुमति, जिनके विमल विवेक। एहि मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन मंगल हारी, उमा सहित जेहि जपत पुरारी। भनिति विचित्र सुबकी कृत जो, राम नाम बिनु सोह न सो। विधु बदती सब भांति सवारी, सोई न बसन बिना बर नारी। सब गुण रहित कुकवि कृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहीं सुनहि बुदिताही, मुदकर सरिस संत गुण ग्राही। जदपि कबित रस एकौ नाही, राम प्रताप प्रगट यही माही। सोई भरोस मोर मन आवा, केहि न सुसंग बड़प्पनु पावा। धुमौ तजई सहज करुआई, अगरु प्रसंग सुगंध बसाई। भनिति भदेश वस्तु भली बरनी, राम कथा जग मंगल करनी। मंगल करनी कलिमल हरनी, तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कुर कविता सरित की, जो सरित
सहित पावन पाथ की। प्रभु मंगल करनी कलिमल हरनी, तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कूर कविता सरित की, जो सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजग संगति भनीति भली होहई, सुजन मन भावनी भव अंग भुनि मसान की। सुमिरत सुहावनी पावनी, प्रिय लागे अति सबहि मम। भनिति राम जस संग, दारु विचार की करई को। बंदिए मलय प्रसंग, श्याम सुरभि पद बिसद अति। गुणद करई सब पान, गिरा ग्राम्य सिय राम जस। गावई सुनई सुजान। तुलसीदास जी कहते हैं कि मेरी रचना सब गुणों से रहित है। इसमें बस जगत प्रसिद्धि एक गुण है। उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष, जिनके निर्मल ज्ञान है, इसको सुनेंगे। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है, जो अत्यंत पवित्र है। वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव सदा जपा करते हैं। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती, इसके विपरीत कुकवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम और यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भौरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किससे बड़प्पन नहीं पाया। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़ुएपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। श्री राम जी के यश और संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर वंदनीय हो जाता है, फिर क्या कोई काठ की तुच्छता का विचार करता है। श्यामा गौ काली होने पर भी उसका दूध उज्जवल और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। उसी तरह गुआरू भाषा में होने पर भी श्री सीताराम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं।